أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرح اربعین نبوی حدیث نمبر 15 اسلامی آداب عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او یصمت ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فَلْيُكْرِمْ جَارَهُ وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ لِيُكْرِمْ ضَيْفَهُ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر کے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہے گویا ایمان مفصل میں سے دو جز اور دو اجزاء کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ جو شخص یہ دو ایمان یعنی ایمان مفصل میں سے دو ان ایمان کا اعلان کرتا ہے اقرار کرتا ہے دعویٰ کرتا ہے تو اس کو کیا کرنا چاہیے اس کے کرنے کے تین کام یہاں پر اس حدیث مبارکہ میں بتائے گئے پہلا کام فلیقل خیرن اسے چاہیے کہ وہ کیسی بات کہے اچھی بات کہے یا کیا کرے والی یصمت اور چاہیے یا یہ کہ کیا کرے کہ وہ خاموش رہے تو بنیادی طور پر آگے چلنے سے پہلے اگر میں بات کروں تو یہ حدیث ایک بہت ہی جامع اور بہت ہی ایک افیکٹو سا درس ہے حسن اخلاق اور حسن معاملات کا حسن اخلاق اور حسن معاملات کے اوپر ایک انتہائی زبردست اور ایک بہت ہی کمپریہنسو سا ایک درس اس حدیث مبارکہ میں موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میری اور آپ کی محبت کا جو سب سے بڑا تقاضا وہ یہ ہے کہ حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دعویٰ کرنے والے اعلان اور اقرار کرنے والوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کرنا ضروری محبت کا تقاضا تو یہی ہے نا کہ جس سے محبت ہے اور وہ محبت ہمارا دائی ہماری ہدایت کا پیمانہ اور رہبر اور نمونہ تو محبت کا تقاضا آٹومیٹکلی وہ محبت ہم سے کیا ایکسپیکٹ کرتی ہے اللہ سبحانہ تعالی محبت ہم سے اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ جس سے محبت ہے اپنے اخلاق اپنے معاملات اپنے رویے اپنے سونے اپنے جاگنے اس کے اخلاق کے رنگ میں رنگ کے جائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اخلاق کی گواہی تو اللہ نے قرآن میں بھی دی اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ اخلاق کے بلند ترین خُلُقٍ عَظِيمٍ آپ اخلاق کے بلند ترین مرتبے پر فائز اور وہ بلند ترین مرتبہ کیا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں سوال ہوا تھا تو انہوں نے کیا فرمایا تھا کان خلقہ القرآن کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق نمونہ قرآن تھے یعنی جو قرآن نے حکم دیا آپ کے اخلاق نمونہ قرآن تھے اور قرآن میں اللہ سبحانہ تعالی نے سورہ حجرات میں اور قرآن کی اور بھی متفرق آیات میں حسن سلوک اور حسن اخلاق کا بہت جامع درس دیا گیا اور حسن اخلاق کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسن اخلاق تمام اعمال پر سبقت لے گئے قیامت کے دن جس دن اعمال کو تولا جائے گا وزن کے لحاظ سے سب سے بھاری آج ہم پڑھیں گے سورہ القاریہ فَأَمَّا مَنْ سَقُلَتْ مَوَازِينُهُ کہ جس کے نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا ہاں وہ کیا ہے فَهُوَ فِي عِيشَةِ رَاضِيَةٍ وہ تو عیش من پسند والی عیش کی زندگی میں ہوگا تو آپ نے فرمایا اعمال کے لحاظ سے سب سے بھاری عمل حسن اخلاق ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث اسی لیے کیونکہ یہ سب سے بھاری عمل ہوں گے
तो आपने फरमाया कि मुझे तुम में से सबसे ज्यादा महबूब, और तुम का मुराद उम्मत मुस्लिमा है, मैं आप हम सब हैं, मुझे तुम में से सबसे ज्यादा महबूब और नशिस्त में मुझसे सबसे ज्यादा करीब। हयात तैयबा में आपकी प्रैक्टिकल मजलिसों की नशिस्त और आपके दिल में उसकी जगह, और कयामत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ठिकाना हमसाएगी। मुझे सहाबा इकराम ने बार बार दुआएं की, करवाएं कि दुआ करें कि अल्लाह हमें आपकी हमसाएगी जन्नत में दे। तो आपने फरमाया मुझे तुम में से सबसे ज्यादा महबूब और नशिस्त में मुझसे सबसे ज्यादा करीब वो होगा जिसके अखलाक अच्छे हैं। और साथ ही आपने इसी हदीस मुबारका में वॉर्न भी कर दिया कि मुझे तुम में से सबसे ज्यादा नापसंद और नशिस्त में मुझसे सबसे ज्यादा दूर वो शख्स होगा जिसके अखलाक बुरे। तो ये वो अखलाक का दर्स है जो यहां पर अखलाक का अंदाज और रवैया सिखाया जा रहा है। और वो हदीस के अल्फाज भी दोहरा लीजिए कि कितने अहम है और कितना दर्जा बढ़ जाता है उसने अखलाक की वजह से, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुस्ने अखलाक से, अच्छे अखलाक, अच्छे बिहेवियर, अच्छे रवैये, अंदाज, एटीट्यूड, हाँ बॉडी लैंग्वेज, सारे अखलाक के अंदर आते हैं। अच्छे अखलाक से इंसान उस शख्स का दर्जा पा लेता है, गौर से सुने, उस शख्स का दर्जा पा लेता है जो सारी रात इबादत करता है, जो लगातार रोजे रखता है, और जो बराबर जिहाद करता है, यानी कॉन्टिन्यूसली जिहाद करता है, कॉन्टिन्यूसली लगातार रोजे रखता है और सारी सारी रात इबादत के लिए जागता है। हालांकि ये तो प्रैक्टिकली ह्यूमनली पॉसिबल ही नहीं है कि कोई शख्स ये काम करता रहे, लेकिन एक शख्स दिल में जागने उठने के बाद सारा दिन उसने अखलाक से बिहेव करता रहता है, लोगों के साथ अच्छे अखलाक के साथ मामला करता है, तो वो ऐसा अजर पाता है जो ये सारे अमल कॉन्टिन्यूसली करने वाले के लिए। और आपने ये भी फरमाया कि ईमान के बाद बेहतरीन बेहतरीन नेमत जो अल्लाह ने एक बंदे को दी है वो हुस्ने अखलाक है। अल्लाह हमें इस नेमत इस्लाम की नेमत उज़्मा के बाद हमें हुस्ने अखलाक की नेमत उज़्मा से मुतसिब फरमा दे। और वो भी हदीस ही के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी शख्स की बदबख्ती के लिए यह काफी है, यानी वो बथेरी बात है उसके लिए कि वो इतना अनलकी है, इतना बदकिस्मत है, किसी शख्स की बदबख्ती के लिए काफी है कि लोग उसकी बदअखलाकी की वजह से उसे मिलना छोड़ दें। होते हैं कई लोग बड़े बदअखलाक, बदजबान, करख्त मिजाज के और संग दिल और बहुत ही तुर्श रू और बदकलामी करने वाले कि लोग उनको अवॉइड करने लगते हैं। होते हैं ना, हर एक की जिंदगी में होते हैं। लोग कहते हैं उसके मुंह कौन लगे, हमने नहीं उसके माथे लगना, जब लगे आगे से कोई लड़ाई, कोई झगड़ा, कोई बदतमीजी, बदजबानी। तो आपने फरमाया बदबख्तरीन है वो शख्स जिसकी बदअखलाकी की वजह से लोग उसे मिलना छोड़ दे। अब वो दुआ दोहरा लीजिए, आपने आईना देखने की दुआ में आपने फरमाया कि अल्लाह जैसे तूने मेरा चेहरा खूबसूरत बना दिया वैसे मेरे अखलाक भी खूबसूरत बना दे। तो यहां पर अल्लाह सुभाना ताला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाक को संवारने के लिए क्या सिखाया कि तुम अखलाक, क्योंकि अखलाक संवरते किसके साथ है। बद अखलाकी का सबसे पहला तरीका क्या है, बदजबानी। जबान वो जिस्म का उज्व है जो बद अखलाकी का पहला उज्व और पहला आला है, ऐसा ही है कि नहीं है। अल्लाह सुभाना ताला ने छेवें सिपारे के शुरू में क्या फरमाया, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूई, अल्लाह को तो बदगोई से की हुई बात ही पसंद नहीं। और वही चीज हदीस बता रही, हदीस पे यही बता रही कि अगर बोल सकते हो अच्छा खैर की बात बोल सकते हो तो बोलो, नहीं तो क्या करो, फिर माइट एज वेल कीप क्वाइट, फिर चुप रहो। और वही अल्लाह ने भी फरमा दिया छेवें सिपारे में कि अल्लाह को बदगोई बुरी बात ही नहीं पसंद, तुम्हारी बात के अंदाज में, लहजे में, मौजू में, टॉपिक में, डिबेट के अंदर कोई खैर है तो फिर तो बोलो, लेकिन अगर तुम खैर का कलमा, कोई भलाई की बात, कोई अच्छाई की बात जबान से निकाल नहीं सकते तो फिर माइट एज वेल कीप क्वाइट, फिर चुप रहो, अपने लिए अपने गुनाहों के वजन में तो इजाफा ना करो, अपने आप को जहन्नुम के गड़े में गिराने का तरीका तो अपनी जबान की वजह से ना करो। आपको पता है सुफियान सोरी रजी अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि मेरा सबसे खतरनाक चीज मेरे लिए कौन सी है, तो आपने अपनी जबान मुबारक को अपने दस्ते मुबारक से थामा और आपने फरमाया तुम्हारी जबान, तुम्हारी जबान। और फिर जो हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला की रवायत से हदीस है कि आपने फरमाया कि इंसान जब सुबह करता है तो उसके जिस्म के सारे आजा उसकी उसके जबान के आगे क्या करते हैं, आजी करते हैं, तो उसे कहते हैं हाथ जोड़ते हैं कि तू हमारे मामले में अल्लाह से डरती रहना, अगर तू दुरुस्त रहेगी तो हम भी दुरुस्त रहेंगे और अगर तू खराब होगी तो हम भी खराब हो जाएंगे। और वो दोहराए हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला ने, हजरत मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जन्नत में जाने वाले अमाल पूछे, आपने तवील हदीस में अमाल बताया और फिर आपने खुलासा फरमाया कि जन्नत में जाने वाले अमाल का खुलासा अपनी जबान की हिफाजत।
जबान की हिफाजत कर। और यही वो हदीस भी बता रही है कि जबान की हिफाजत ऐसे करो कि तुम्हारी जबान में से अगर खैर निकल सकता है ना तो फिर बोलो, अगर शर का फितना फूटना है ना तो चुप रहो। क्योंकि जन्नत में जाने वाले आमाल का खुलासा जो आपने समराइज करके आपने फरमाया कि अपनी जबान की हिफाजत करो। हज़रत मुआज़ ने हैरत से पूछा था कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या बातों पे भी पकड़ होगी? क्या हमारी बातों पे भी पकड़ होगी? पहले तो हमारे कारोबार पे, हमारे सूद पे, शराब पे, इन तमाम चीजों के ऊपर, और फिर लिबास के ऊपर मामलात आए, इबादात की बात आई, अब हमारे पे बोलने पे भी पकड़ होगी? आपने फरमाया मुआज़ तेरी माँ तुझे गुम पाए, क्या तू ये नहीं जानता कि जहन्नुम में ऊंधे मुंह गिराने वाली जबान की तबाहकारियां ही तो होंगी? सहाबा के कितने सहाबा के रवैये, हज़रत उमर अपनी जबान खींचा करते थे और कहते थे इसी ने मुझे सारी तकलीफों में मुब्तला किया। ये जबान का चस्का वाकई बड़ा बुरा है, जबान का फितना भी बड़ा बुरा है, उसका चस्का भी बड़ा बुरा है, और इसको जब्त करना भी बड़ा मुश्किल। तो ये जब्त का तरीका है, ये जन्नत में जाने वाले आमाल का तरीका सिखाया जा रहा है कि अपनी जबान को कंट्रोल में रहो। बोलने की मनाही नहीं है लेकिन बुरा बोलने की मनाही है, बुरा बोलने की, शर का और फितने का मामला बोलने की मनाही की जा रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला का कॉल तो जब मैंने सुना तो मुझे लगता है बिल्कुल इस हदीस की तशरीह में है कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाया करते थे कि इस रूए जमीन में सबसे ज्यादा कैद किए जाने के लायक मेरी जबान है। वो जो मुफस्सिर कुरान है, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने जलीलुल कदर साथियों में से हैं, वो फरमाते हैं कि रूए जमीन में कैद किए जाने के लायक सबसे ज्यादा मेरी जबान है। इसलिए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे अच्छा बोल सकते हो तो बोलो, नहीं तो खामोश रहो। अल्लाह सुब्हाना ताला ने जबान की हिफाजत, और वैसे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस भी दोहराए, आपने फरमाया जो शख्स मुझे दो चीजों की हिफाजत का जिम्मा लेता है, हिफाजत का मतलब उनको कंट्रोल, उनको जब्त में रख सकते हो, उनको कंट्रोल में रख सकते हो, जो शख्स दो चीजों की हिफाजत का जिम्मा देता है, जबान और शर्मगाह, ये दो बड़े फितने हैं नफ्स के, जबान और शर्मगाह की हिफाजत का जिम्मा देगा, मैं उसको जन्नत का जिम्मा दूंगा। तो ये तो जन्नत का जिम्मा है और ये जन्नत के जिम्मे का तरीका सिखाया जा रहा है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया मा यल्फिजु मिन कौलिन, जो एक लफ्ज, एक बात, एक जुमला तुम्हारी जबान से निकलता है क्या है, इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद, तुम्हारे लिए सुरकाफ की आयत नंबर 6-8 है, ये सुरकाफ की आयत नंबर 8 में आता है कि तुम्हारी जबान से जो जुमला भी निकलता है ना, उस जुमले को उचकने के लिए, लेने के लिए, लिखने के लिए, अल्लाह ने कुरान में फरमाया ना वह इन अलैकुम लहाफिजीन, तुम्हारे ऊपर बड़े मुहाफिज और निगरान है, तो वो करामन कातबी, वो करामन कातबी। और वो हदीसें दोहरा लीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इंसान लापरवाही से, यानी नॉन सीरियस, केयरलेस, ऐसे जो लोग बहुत दफा कहते हैं कि अच्छा मैं तो ऐसे मजाक कर रही थी, मैं तो सीरियस भी नहीं थी, मैं तो आई डिडंट इवन मीन इट, अच्छा उसने दिल को लगा लिया, हो मैं तो मजाक कर रही, वो जिसने दिल को लगा लिया आपने मजाक कर लिया। हदीस देख लीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान लापरवाही से अल्लाह को नाराज करने की बात, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व तूबु इलैक, अल्लाह हमसे इस ज़मान की जो कमियां कुताहियां हुई अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह आइंदा इनसे बचने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह ये जबान, ये गोश्त का टुकड़ा, इसकी हिफाजत हम सब के लिए आसान कर दे, अल्लाह हम इसके फितने, इसके शर का एहसास अता फरमा के, और ज़ब्त लिसान करने की मुहाफिजत करना हम सब के लिए आसान फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान लापरवाही से अल्लाह को नाराज करने की बात, और अल्लाह को नाराज करने वाली बातें सूरह हुजरात भरी पड़ी है, किसी को ताना, किसी को तिशना, किसी को मजाक उड़ाना, किसी की गिब्बत करना, किसी की चुगली करना, और आपस में फितने फसाद का मामला करना, और कितने किसी का नाम रख देना, किसी की ऐब जोई कर देना, ये सब क्या है, ये अल्लाह की नाराजगी, झूठ बोल देना, ये सब क्या है, किसी पर तोहमत बोतान लगा देना। अल्लाह सुब्हाना ताला तेरी नाफरमानी का जो बोला अल्लाह उसको माफ कर देना, अल्लाह उन गुनाहों को दरगुजर फरमा देना, अल्लाह कुरान की दूरी और अपनी तरबियतों की कमी, अल्लाह उस तरबियत के मरले में, अल्लाह हमारी तरबियत, हमारी तज़किया के मरलों को आसान कर दे, और अल्लाह हमारे गुज़श्ता गुनाहों को माफ कर दे। इंसान लापरवाही से अल्लाह को नाराज करने की बात कह देता है जिसकी वजह से उस 70 साल की मुसाफत के बराबर जहन्नुम में गिरा दिया जाता है। और एक और जगह हदीस के अल्फाज आते हैं कि वो
लापरवाही से जो लोगों की दिल आजारी की इस तरह की बातें, अल्लाह की नापरमानी की बातें जबान से कह देता है, वो जहन्नुम में कितना जितना मशरिक और मगरिब में बोध है ना, इतना दूर जहन्नुम में गिरा दिया जाता है। ये जबान है, इसीलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में पहला हिस्सा बताया, फलियकुल, बस वो चाहिए कि कहे खैरन आओ या फिर वो चुप रहे। अल्लाह हमें इसको समझने और मानने और अमली तौर पर अपनी जिंदगी में राइज करने की तौफीक अता फरमाए। और हदीस का अगला हिस्सा, वह मनकाना युमिनु बिल्लाही वल यौमिल आखिर, दो ईमान का तस्करा बार बार आ रहा है, अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान। और आपको पता है कि जो शख्स अल्लाह को मानता है वो ऑटोमेटिकली अल्लाह की तमाम सिफात को जब मानता है, तो अल्लाह की सबसे पहली सिफ जिसका कुरान में रहमान और रहीम के बाद तज़किरा है वो क्या है, मालिक यौमिद्दीन। तो अल्लाह को मानने वाला फिर उसकी मुलाकात को मानता है, तो यौम आखिरत को मानने उसकी मुलाकात की तैयारी भी कर लेता है। तो अल्लाह फरमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान लाता है उसे क्या चाहिए, उससे चाहिए कि अपने हमसाए का इकराम, उसकी इज्जत करे, हमसायगी का हक समझाया जा रहा है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये हदीस जो है वो समरी बयान कर रही है हुस्ने अखलाक की और हुस्ने मामलात की। पहले अखलाक संवारे, क्योंकि अखलाक में जब हुसन आता है तभी मामलात में हुसन आता है। पहले अखलाक संवारे और फिर उसके बाद दो मामलात की बात बताई जा रही है, एक मेहमान बताया जा रहा है, दूसरा क्या बताया जा रहा है, हमसाया बताया जा रहा है। हमसाए, हमसाए कौन होते हैं, बहुत हक है हमसायों का जी, बहुत हक है, कुरान और हदीस में बहुत हक है हमसायों का। और हमसाए बुनियादी तौर पर वो होते हैं जिनका साया भी हम शेयर करते हैं। घर के बाहर एक दरख्त लगा हुआ है, किसी के घर की बिल्डिंग का साया शेयर हो रहा है, किसी की दीवार का साया, तो वो जो हमारे करीब तरीन जो रहने वाले लोग हैं वो हमारे हमसाए हैं। उससे इसका तर्जुमा बुनियादी तौर पर आता है। और हमें हदीस से पता चलता है कि हमसाए जो है ना वो तीन किस्मों के होते हैं, और जो जो जितना जितना उसका दर्जा बढ़ता जाता है उतना उतना उसका हक भी बढ़ता जाता है। और हक तो हमसायों का इतना है ना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील अमीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे जिब्रील अमीन ने हमसायों के हकूक के बारे में इतना ज्यादा ताकीद फरमाई, और फिर आपने सहाबा इकराम को इन रिटर्न इतनी ताकीद फरमाई कि ये एहसास पैदा हो गया कि शायद हमसाए जो है वो हमारी विरासत में भी हमारे हकदार है, हमारी विरासत में भी हमारे इकदार है। और इतनी ज्यादा जो है वो अहमियत बताई गई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस के अल्फाज हैं, जो हमसायों की किस्में अगर हम देखें, आपने फरमाया कि एक हमसाया वो है जो अजनबी और नॉन मुस्लिम हमसाया है। हाँ, जो अजनबी भी है, पराया भी है, तुम्हारा रिश्तेदार भी नहीं है और नॉन मुस्लिम भी है। आप दूसरा हमसाया वो जो मुसलमान हमसाया है, और तीसरा हमसाया वो जो क्या है, मुसलमान भी है और रिश्तेदार भी है। तो इन सब का हक उसके बराबर है। वो जो पहला है जो सिर्फ हमसाया है लेकिन ना रिश्तेदार है और ना मुसलमान है, उसका हक अकेला है। और वो कौन सा हक है, उसकी हमसायगी का हक है। वो अगर नॉन मुस्लिम भी और रिश्तेदार भी नहीं है तो सिर्फ उसकी हमसायगी का हक का जार, हक का जारून है, उसकी हमसायगी का हक है। और अगर कोई मुसलमान है तो फिर उसके दो हक है, हक कुंजारून, उसकी हमसायगी का हक, वो हक उल इस्लाम, उसके मुसलमान होने का हक। और अगर कोई रिश्तेदार भी है तो फिर उसका तीन गुना हक है, एक उसकी हमसायगी का, एक उसके इस्लाम होने का, और फिर दूसरा उसके रिश्तेदार होने का। तो जैसे जैसे कुर्ब बढ़ता चला जाता है वैसे वैसे हकूक जो है बढ़ते जाते हैं। और आपको ये तो मेरा ख्याल है, मैं चीज बहुत ज्यादा दफा हाईलाइट करती हूँ कि अल्लाह सुबहाना ताला कुरान और हदीस में हकूक उल इबाद की इतनी अहमियत स्ट्रेस की जाती है कि अल्लाह क्यामत के दिन अपने मालिक के यौम दीन माफ कर देगा लेकिन बंदों के हक माफ नहीं करेगा। तो ये हकूक उल इबाद और ये हमसायों के हकूक है जिसकी इतनी ज्यादा ताकीद की जा रही है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि जो शख्स ये चाहता है कि वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब बन जाए, हम सभी चाहते हैं, जो ये चाहता है कि वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब यानी मंजूरे नजर बन जाए, उसे चाहिए कि तीन काम करें। और उनमें से एक काम क्या है, उनमें से पहला काम यह है कि वो अपने हमसाए के साथ उसने सलूक करें। और वो भी हदीस है कि आपने फरमाया कि जो शख्स अपने हमसाए के साथ अच्छा है या जिसका हमसाया कहे वो अच्छा है, हमारे बारे में हमारे हमसायों की क्या राय है, वो हमारे रवैये, हमारे अखलाक, हमारे मामलात, हमारे बिहेवियर्स के साथ उसका इन्हिसार होता है, तो जिसका हमसाया कहे वो अच्छा है, आपने फरमाया वो अच्छा है।
तुम्हारे अच्छे और बुरे होने का फैसला कैसे होगा अल्लाह के यहाँ, कि तुम्हारे हमसायों की राय तुम्हारे बारे में क्या है। जिसका हमसाया कहे वो अच्छा है, आपने फरमाया वो अच्छा है, और जिसका हमसाया कहे वो बुरा है, आपने फरमाया वो बुरा है। और वो वाकया दोहराए, आपको पता है कि एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले जा रहे थे और एक जनाजा एक औरत का गुजरा, और आपने उसके बारे में पूछा तो लोगों ने ये बताया कि ये बहुत ही इबादत गुजार थी, लेकिन इसकी इसकी हमसाई इससे तंग रहती थी। ये कोई ऐसा फितना, कोई ऐसा शर, कोई ना कोई बिगाड़ क्रिएटेड ही रखती थी कि इसके हमसाये से बड़े तंग। आपने फरमाया जहन्नमी है, इबादत गुजार, तहज्जुद गुजार। दीन सिर्फ इबादत का तो नाम ही नहीं है। हम समझते हैं कि दीनदार होने का मतलब ये कि नमाज, रोजा, ज़कात, हज, कुरान की तलावतें, खलास, दीन मुकम्मल। ये तो तरबियतें थी, इसके बाद मामला शुरू होते हैं। ये तो मुस्लिम बनने का तरीका सिखाएंगी ये इबादत। फिर एक खातून का मैयत जनाजा गुजरा और आपने उसके बारे में पूछा और बताया गया, तो आपने बताया गया कि ये अपनी बुनियादी फर्ज इबादतें तो पूरी करती थी, बहुत ज्यादा नफल इबादत का इतमाम नहीं करती थी, लेकिन इसका हाल ये था कि इसके हमसाये से बहुत राजी थे, इसके हमसाये इससे बहुत राजी थे। आपने फरमाई जन्नत है, ये हकूकुल इबाद है, और ये इर्द गिर्द तमाम हमसायों का हक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है कि आप एक महफिल में तशरीफ फरमाते और आपने तीन दफा फरमाया वल्लाहु ला युमिनु, वल्लाहु ला युमिनु, वल्लाहु ला युमिनु। वाओ का मतलब होता है कसम। फरमा रहे हैं आप कि कसम है वो शख्स ईमान ही नहीं लाता, यानी उस शख्स का ईमान ही नहीं है, वो शख्स मोमिन मुस्लिम ही नहीं है। सहाबा ने तड़प के पूछा मन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम किसके बारे में फरमा रहे हैं कि उसका ईमान ही नहीं है। आपने फरमाया अल्लाजी, वो शख्स जो ला या मन जा रहू बेवाकई, कि वो शख्स जिसका हमसाया उसके फितने और उसके शर से महफूज नहीं। आपने फरमाया वो ईमान नहीं है उसका, और ईमान के बगैर क्या ख्याल है, निजात है? ईमान के बगैर निजात है, जन्नत है, पुलसरात का अबूर करना है, क्यामत के दिन कुछ भी तो नहीं है। अब इसी से मिलती जुलती हदीस आपने फरमाया ला यदखुलुल जन्ना, वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। फिर पूछा गया कौन, आपने यही बात फरमाई, आपने फरमाया कि वो शख्स जिसका हमसाया उसके शर से महफूज है। बताए हमसाये कहां तक होते हैं? हदीस के अल्फाज है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमसाये जो हैं वो अला सुन रखो इन्ना अरबाइन दारन जारन, 40 घर तक तुम्हारे हमसाये। ये बात सुन लो, आला खबरदार हो जाओ, सुन लो, इन्ना अरबईन दारन जारन, 40 घरों तक हमसाए हैं। और रवायत में आता है कि आपने हाथ के इशारे से भी 40 फरमाया, और वो भी हदीस ईमान को खारिज करने के लिए मेरा ख्याल है काफी है ईमान का पैमाना समझने के लिए। आपने फरमाया तुम ऐसे किसी का ईमान ही मुकम्मल नहीं, वो खुद पेट भर के सो जाते हैं, और कौन भूखा है? हमसाए भूखे, हमसाए भूखे, ईमान मुकम्मल है, ईमान मुकम्मल नहीं है। अगर हमसाये को शर पहुंचा रहे हैं, उसको फितना दे रहे हैं, उसको तकलीफ अजियत दे रहे हैं, उसको तंग कर रहे हैं, तो भी ईमान निकल रहा है। और अगर खुद सेल्फिशनेस और अपने अपनी जिंदगी में मगन है और खुद गर्जी के साथ है, या बेखबरी या पता ही नहीं, फिक्र ही नहीं, परवाह नहीं, तो भी ईमान मुकम्मल है, तो भी ईमान खारिज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक हजरत उम्महातुल मोमिनीन को आप ताकीद करते हुए नजर आते हैं ना कि तुम अगर सालन वाली हांडी बनाओ तो क्या कर लो, हाँ, तो फिर उसमें पानी डाल लो, उसका सालन बढ़ा लो और वो हमसाये को दे दो। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा दो चीजें अपनी तोहफे की लेके बैठी हुई हैं, और आप एक तोहफा है आपके पास और आप परेशान है कि मेरी दो हमसाइयां अब इनमें से किसको भेजू, और सवाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं और आप सवाल करती हैं, अपना मसला बताती हैं कि मेरी दो हमसाइयां, मेरे पास एक तोहफा है। आपने फरमाया जिसका दरवाजा तेरे घर से ज्यादा करीब है, जितना कोई ज्यादा कुर्ब है उतना हक ज्यादा होता जाए, जितना ताल्लुक ज्यादा है, जितना बंधन ज्यादा है, जितना वैसे फिजिकली उसका मामला ज्यादा है, उसी तरह हक बढ़ता जाएगा। और हजरत हैदा रजी अल्लाह ताला उनकी रवायत से वो जो हदीस है वो तो बहुत ही एक जामे सा नेबर्स का चार्टर समझा देती। ये बहुत दफा दोहराया करें, आप लोगों ने बहुत दफा मुझसे सुनी भी होगी, लेकिन ऐसी कि इसको बार बार दोहराना और इसको याद करना जरूरी है। आपने फरमाया कि तेरे हमसाये का तुझ पर ये हक है, पहला हक ये है कि अगर वो तकलीफ में हो तो उसकी खबर ले, अगर तकलीफ में हो तो उसकी खबर ले, अगर उसको मदद की जरूरत हो तो उसकी मदद और आनत कर, अगर उसको हिफाजत की जरूरत हो तो उसकी हिफाजत कर, अगर तू उससे कर्ज मांगे तो उसे कर्ज दे, यानी माली, जिस्मानी, रूहानी, बीमारी की जैसी भी उसको प्रॉब्लम है उसकी हिफाजत कर, उसको कर्ज दे, अगर उसका ऐप पता चले तो उस पर पर्दा डाल,
अगर उसका ऐप पता चले तो उस पर पर्दा डाल, अगर वो बीमार हो तो उसकी आदत कर, अगर उसको खुशी मिले तो उसकी खुशी में शामिल हो। यानी हर तरह से खबरगीरी की जा रही है, उसके हालात की खबर और अवेयरनेस रखी जा रही है, और जहां जहां जिस नौयत की मॉनिटरी, सोशल, साइकोलॉजिकल, इकोनॉमिक जैसी भी उसको प्रॉब्लम हो रही है उसमें उसको सपोर्ट और उसको हेल्प आउट किया जा रहा है। अगर उसको खुशी मिले तो उसको मुबारक दे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर वो फौत हो जाए तो उसके जनाजे में शामिल हो, बीमार की आदत कर और फौत हो जाए तो जनाजे में शामिल हो, अगर तू फल लाए तो उसके बच्चों को भेज, और अगर तू नहीं भेज सकता तो छिलके बाहर ना भेज, कहीं उसके बच्चे का दिल खराब ना हो जाए, अपनी पकती हुई हंडिया की खुशबू से उसे अजियत ना दे, अपनी पकती हुई हंडिया की खुशबू से उसे अजियत ना दे। और फिर आपने एंड में जो आज हमारे कम्युनिटीज, बड़ी लोकैलिटीज के बाय लॉज में ये पॉइंट है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ये चीजें बता दी, आपने फरमाया कि देख अपनी इमारत उसकी इमारत के मुकाबले में ऐसी ना उठा लेना कि कहीं उसकी हवा और उसकी रोशनी में रुक जाए। मतलब आप देखेंगे डिटेल्ड चार्टर है हमसायों के हकूक का, और डिटेल के साथ पूरे हमसायों के साथ मामला, हर माली तौर पर कमजोर है, बीमार है, सेहतमंद है, खाने की तंगी है, जो भी है, और कोई खुशी जिसको मिल रही है, हर शक्ल में, हर हालत में उनके साथ इन्वॉल्व होना, पार्टिसिपेट करना और उनके साथ रابطہ रख के उनके साथ कम्युनिकेट करने का पैगाम है। कितने हकूक हमसायों के हैं। मेरा ख्याल है जब तक हमने हदीसें नहीं पढ़ी होती हमें इन चीजों की आगही और अवेयरनेस नहीं होती। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें इनकी आगही भी दे, और सबसे बढ़ के आगही के बाद हमें हसासियत अता फरमा दे, हमारे औकात में, हमारी सलाहियतों में बरकतें भी अता फरमा दे। तीसरी चीज जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई क्या है, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, फिर वही बात, जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान लाते हैं उसे क्या चाहिए, उसको चाहिए कि ज़ुईफ़ाहू, जो उसका मेहमान है उसका इकराम और उसकी इज्जत करे। मेहमान नवाजी का दर्स दिया जा रहा है। हदीस के अल्फाज मौजूद हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान लाता है उसे चाहिए कि मेहमान की इज्जत करे। मेहमान नवाजी हुक्म खुदाबंदी भी है, अंबिया की ताकीद ही नहीं अंबिया की सुन्नत भी है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, वाकया कुरान में पढ़ा हुआ कि नहीं पढ़ा हुआ, फरिश्ते आए थे हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को जो अजाब देने के लिए फरिश्ते आए थे वो इंसानी शक्ल में आए थे, और पराए स्ट्रेंजर, कोई मुसाफिरों की शक्ल में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर जब वो पराए फरिश्ते आए थे तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पीछे घर वालों के मुआवनत के साथ भुना हुआ बछड़ा पेश करते हुए नजर आते हैं। जब कुरान की आयत की तफसीर आती है तो मैं कई दफा ये बात का तस्करा करती हूँ कि आप देखिए कि उस दौर में भुना हुआ बछड़ा लाना और आज के दौर में मेहमान नवाजी करने में जमीन आसमान का फर्क है। खास तौर पे हम जिस तबके के साथ मुखातिब हैं, हमारे घरों में फ्रोजन स्टफ्स और पता नहीं क्या क्या हाफ डन चीजें और क्या क्या चीजें, आज के दौर में तो मेहमान नवाजी करना अगर दिल और हाथ खुला है तो मुश्किल ही नहीं है। तो लिहाजा उस दौर में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है वो भुना हुआ बछड़ा लेकर आए थे मेहमान नवाजी के लिए, और फिर जब उनके हाथ नहीं बढ़ते थे तो परेशानी थी कि खाते क्यों नहीं है, उस दौर के हवाले से थी, लेकिन फिर भी मेहमान नवाजी का अंदाज नजर आता है। और फिर यही फरिश्ते जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास गए थे और कौम ने क्या की थी, उनकी फजाहत की थी और उनकी जिल्लत का तरीका इख्तियार किया था और वो अपनी बदकिरदारी की वजह से था, तो उन्होंने भी यही कहा था कि मुझे अल्लाह के सामने, मुझे अपने मेहमानों के बारे में रुस्वा मत करो, और मेरी बेटियां हाजिर है लो, इनसे निकाह कर लो और इनसे अपनी हवस को पूरा कर लो और मेरे मेहमानों को रुस्वा ना करो। तो मतलब आप देखेंगे ये अंबिया की सुन्नत है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका भी मेहमान वाजी के वाले से पता चलता है ना, कि जब मेहमान आते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तो हमें आदाब और सलीके जो पता चलते हैं उसमें यह था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हदीस में फरमाया कि जब मेहमान हो तो मेजबान को चाहिए कि खुद भी मेहमान के साथ खाए। और जो मैं बात कर चुकी हूँ, क्योंकि वो जो पहले ही बाहर से आता है वो थोड़ा सा ऑकवर्ड भी फील कर रहा होता है, तो घर वाले साथ अगर बैठ के खाते हैं तो एक एनवायरमेंट भी क्रिएट हो जाता है। कई दफा वो जुमला आपने सुना होगा कि जब मेहमान मेजबान को कहते हैं आप खाएं तो आगे से मेजबान कहते हैं नहीं आप खाएं हम खाते रहते हैं। आगे मतलब
आप शेर नहीं खाते, आप खाए हम तो खाते रहते हैं, मतलब उसको कंपनी देना भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी और हदीस की ताकीद भी, और मेहमान को खाने की दरख्वास्त करना और बार बार पेश करना भी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस का वाकया आता है कि जब मेहमान आता था तो आप फरमाते थे आप खाएं और आप खाएं, यूं ही हदीस के अल्फाज है। तो रिक्वेस्ट करना, पेश करना, खुद उनको कंपनी देना, ये भी सुन्नत है। और फिर आपको पता है कि सहाबा इकराम की सुन्नत भी कितनी खूबसूरत है, और मेजबानी का दर्जा कितना खूबसूरत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबियों में से जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहमान नवाजी की थी, वो तो हिज नेम गोज डाउन इन हिस्ट्री ऑफ इस्लाम एज मेजबान रसूल। कौन है जी मेजबान? हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हा, और उनकी उनकी जौजा मोहतरमा क्या खूबसूरत मेहमान नवाजी की। वैसे भी हमें पता चलता है कि हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर में जब रहे और उसके बाद अब रुखसत हो गए और मस्जिद नबवी और हुजरे तामीर हो गए, तो हजरत अबू अय्यूब अंसारी उसके बावजूद भी बाद में भी जब इनके घर कुछ खाना पकता था और कोई स्पेशल डिश जो उन्हें पता होती थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है तो वो आपके घर भेज दिया करते थे। ये हमसायगी का भी एक तरह से हक था। और वैसे मेरा ख्याल है आप सभी जानते हैं कि सहाबा इकराम में से फिर वो मेहमान नवाजी करने वाले दो सहाबा इकराम की तो मेहमान नवाजी फिर अल्लाह को इतनी अच्छी लगी थी, इतनी अच्छी लगी थी कि अल्लाह ने कुरान में किसकी तारीफ के लिए, उनकी नमाज के लिए तो नहीं लेकिन शायद उनकी मेहमान नवाजी की तारीफ के लिए, युसिरूना अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम ख़सासा, वो लोगों को और कौन से लोगों को तरजीह दे रहे थे, मुजाहिदों को नहीं मेहमानों को तरजीह दे रहे, अपनी जात पर तरजीह देकर। हजरत उम्मे सुलैम और हजरत अबू तलहा अंसारी ने यही तो किया था। उम्मे सुलैम के पास जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान लेकर हजरत अबू तलहा आए थे तो उम्मे सुलैम ने क्या कहा था, खाना तो इतना जो तुम्हारे और मेरे लिए काफी हो जाएगा, तुम टेंशन कोई ना लो, बच्चों को तुम्हें बहला के सुला दूंगी, मेरी कोई फिक्र कोई नहीं है। पूरी एक रात घर वाले खुद तो भूखे पेट सो गए थे, लेकिन क्या हुआ, एक रात सोए रहती दुनिया तक अल्लाह ने कुरान में उनकी तारीफ उतार दी। अल्लाह क्या क्या ख्याल है, उनका दस्तरखान कोई बहुत ही लंबा चौड़ा सा था, बताएं कोई क्रॉकरी, कोई कटलरी, कोई पता नहीं क्या क्या, कोई इस किस्म की बाहर की कोई चीजें थी, कुछ भी नहीं था, सादा दस्तरखान और एक शायद तुआम की चीज, और खाना भी बहुत थोड़ा, लेकिन सैक्रिफाइस बहुत थी, इखलास बहुत था, खलूस बहुत था, ईसार। अल्लाह सुब्हाना ताला क्वांटिटी तो देखता ही नहीं है ना, क्या देखता है मेरा रब, मेरा रब तो दिल का खलूस देखता है। अलीम बिज़ाते सुदूर है, तो अपने मेहमान नवाजों के साथ ऊपर से बहुत ज्यादा तवाज़ु, और दिल में गंदा और मैल कुचैल का जज्बा। अल्लाह हमें अपने दिलों को भी साफ करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमें कीने और बुग़्ज़ से सब बचाए। आज के ये बिल्कुल ही ज़ाहिरियत के दौर में आज हम तसन्नू और बनावट में अपनी मेहमान नवाजियों में बहुत ज्यादा एक वो आर्टिफिशियल और प्रोटोकॉल तो ले आते हैं, लेकिन वो खलूस और इखलास नहीं रहा। हमारे बचपन की मेहमान नवाजियां जब हमारी माओ के दस्तरखान होते थे उसमें बहुत ज्यादा कुछ तो नहीं होता था, है ना, सिर्फ एक वो खाना होता था और उसी में सारे आ भी जाते थे और बैठ भी जाते थे और समो भी जाते थे, लेकिन सब हंस भी रहे होते थे और दिलों में कोई मैल कुचैल भी नहीं होता था। अल्लाह बस हमें अपनी जबान की भी हिफाजत की तौफीक दे, और अल्लाह हमें अपने दिलों को भी साफ करने का तरीका सिखाए, और अल्लाह हमें रिया से, दिखावे से, नमूदो नुमाइश से भी बचाए, और हमें इखलास और ईसार अता फरमाए। और वो किसकी नहीं जी, कुरान की आयत है, हाँ जी मैं आपको हवाला दे दूंगी। तो बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मेहमान नवाजी की ताकीद कि अगर तुम आखरत और अल्लाह पर ईमान लाते हो तो क्या करो, तुम मेहमान नवाजी करो। और मेहमान का हक कितनी देर है, आपने फरमाया कि मेहमान का हक 3 दिन है, मेहमान का हक 3 दिन है, उससे ज्यादा, उसके बियॉन्ड अगर वो 3 दिन से ज्यादा रहता तो फिर वो गोया घर वाला ही है भाई, वहां के अब डेरे लगा के बैठ गया तो फिर वो घर वाला है। आपने फरमाया इसके बियॉन्ड भी अगर कोई मेहमान नवाजी करता है तो फिर क्या है, फिर वो उस पर सदका करता है, फिर वो उस पर सदका करता है। वैसे मेहमान को भी आदाब और सलीके सिखाए गए हैं कि तुम मेजबान के ऊपर ज्यादा बोझ ना डालो, उनके औकात का बताया गया है कि बिला वक्त ना जाओ, बिला इजाजत ना जाओ, और फिर क्या करो कि तुम खाने के औकात में ना जाओ, ये सारे आदाब मेहमान को भी सिखाए गए हैं, लेकिन मेजबान को उसका अजर भी बताया गया। मेरा ख्याल है मेहमान नवाजी के लिए वो वाक्य अगर आप दोहरा लीजिए, हजरत अल्लाह हमें ऐसी बहुएं बना दे और हमें ऐसी बहुएं अता भी फरमा दे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दो बहुओं का किस्सा मेरा ख्याल मेहमान नवाजी के हवाले से आप सबने सुन लिया होगा, फिर जरा दोहरा लीजिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हजरत हाजरा और हजरत इस्माइल मक्का में आबाद थे, और हमें पता चलता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फलस्तीन में थे और वो वहां से इन दोनों माँ बेटे की मुलाकात के लिए आते रहते थे, बहुत कसीर दफा उनका आना जाना जो है वो मजकूर है।
तो हजरत हाजरा फौत हो गई, उसके बाद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने निकाह कर लिया एक सरदार की बेटी राला बिनते मजाज के साथ। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब अपने बेटे की मुलाकात के लिए आए तो ये बहू के साथ पहली मुलाकात थी। जब घर तशरीफ लाए, दरवाजे पर दस्तक दी तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम घर पे मौजूद नहीं थे। और उन्होंने जब घर पे दस्तक दी तो ये जो पहली बहू है ना, ये पहला एनकाउंटर है अपनी बहू के साथ। तो जब दरवाजे पे दस्तक दी तो वो ऐसे पांव घसीटती और सुस्ती के साथ, और जैसे मेहमान को आने वाले को एक मजबूरी और चट्टी समझ के वो गई। और उसने रूखे फीके तरीके से सलाम में पहल भी कोई नहीं किया, उन्होंने जब सलाम किया तो इसने रूखे फीके से तरीके से सलाम किया, अंदर आने को भी नहीं कहा। उन्होंने खुद जब अंदर आने का कहा तो फिर अंदर आने की इजाजत दी, बैठने को भी नहीं कहा। खुद बैठने के लिए उन्होंने तरीका इख्तियार किया, पानी खोई, खाने को कोई चीज नहीं मांगी। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में कि तुम्हारा शोहर कहाँ है, तो उन्होंने कहा कि हमारे घर में बहुत फाक है और बड़ी माली तंगी है, कुछ ढूंढने और तलाश करने और बंदो, मतलब लाइक एवरीथिंग वॉज बुरा हाल है, मुसीबत ज्यादा है, नशुक्री भी है, हर किस्म का मामला है। और फिर उन्होंने पूछा कि तुम्हारे घर कुछ खाने पीने को है, तो उन्होंने कहा कि नहीं ना, हमारे पास पीने को मीठा पानी है, ना हमारे पास खाने को खुला खाना है, मतलब सारा ही मुसीबत है, नशुकरी भी है, मेहमान नवाजी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते ना, जैसे दिल बहुत खट्टा हुआ, जाते जाते उन्होंने इसी खातून को क्या कह दिया कि जब तुम्हारा शोहर आएगा तो अपने शोहर से कह देना अपने घर की दहलीज बदल दे, अपने घर की तहलीज बदल दे। इशारे किनारे में बात कर गए थे। अंबिया तो वैसे ही बड़े जीरक होते हैं, और बेटा वैसे भी बाप का लहजा और वो लहजा जो है वो समझते हैं, वैसे भी क्या पता चलता है बीवी क्या है, बीवी घर की तहलीज। ये मैं बहुत दफा आप लोगों से बात कहती भी हूँ और शेयर भी करती हूँ कि जब मर्द के पास दीन आता है ना तो दीन घर की दहलीज से बाहर रहता है, और जब दीन औरत के पास आता है ना तो फिर दीन घर की दहलीज के अंदर आता है। अल्लाह हमें दहलीजों के अंदर दीन लाने वालियां बना दे। अल्लाह हमारे घरों के दरों दीवार को कुरान और हदीस के नूर से मुनव्वर फरमा दे, और अल्लाह हमें ये किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमा दे। ये कहकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो रुखसत हो गए। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आए तो बीवी ने सारी रुदात बताई कि इस हय्यत और बुजुर्ग जो थे वो एक आए थे, वो तो नहीं पहचान पाई थी। तो जाहिर है जब वो सारा हुलिया बताया तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम पहचान गए कि मेरे वालिद आए हैं। और जब उन्होंने बताया कि तुम्हारे ये बुजुर्ग जो थे वो जाते जाते ये कह गए थे, तो ये समझ गए कि मेरे वालिद ये ताकीद कर गए कि मैं इस बीवी को फारिग कर दूं, और इन्होंने इसको तलाक दे दी और रुखसत कर दिया। फिर दूसरा निकाह एक बहुत ही मुत्तकी खातून के साथ, सदी बिनते साद के साथ इनका दूसरा निकाह हुआ। ये किसी उसकी सरदार की बेटी तो नहीं थी, लेकिन एक बड़े दीनदार मुसलमान घराने की ये खातून थी। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए, दरवाजे पर दस्तक दी, घर भी वही था, माहौल भी वही था, रवैया भी वही था, आने वाला भी वही था, सब कुछ वो था, लेकिन अब अंदाज में जमीन आसमान का फर्क था। बड़ी जल्दी से चुस्ती के साथ दरवाजा खोला, खोलते सारी सलाम किया, बड़ी खंदा पेशानी से इस्तकबाल किया, बुजुर्ग को अंदर आने का कहा, बैठने को कहा, बैठे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हारे शोहर कहाँ है, तो बड़ी हंस के मुस्कुराहट से कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, फिक्र माश के लिए अल्लाह को राजी करने के लिए गया। मतलब सारा कुछ एक बड़ा पॉजिटिव सा एनवायरमेंट है, वो लहजे में भी एक शुक्रगुजारी का अंदाज है। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम लोगों के खाने पीने के लिए कुछ है, आप बैठे, मेरे पास बहुत कुछ है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बकरी भी दूध देती है, हमारे घर पीने को मीठा पानी भी है, मतलब बड़ी नेमतें हैं। घर तो वही था, क्या ख्याल है, घर तो वही था, कोई लॉटरी तो नहीं निकल आई थी दूसरी बीवी के आने तक, घर वही है, शोहर वही है, सोर्स ऑफ इनकम वही है। लेकिन असल बात है कि रवैया और चेंज किससे, अपनी आउटलुक टू लाइफ। हाँ, हमारा रवैया एक चीज को देखने से, उसी हालत में एक शख्स शुक्र की जिंदगी भी गुजार सकता है और उसी हालत में एक शख्स नाशुक्री का रवैया भी अपना सकता है। ये हमारी सोच है, ये हमारी आउटलुक टू लाइफ है, कि हमारा थॉट प्रोसेस है जो हमें शुक्रगुजारी और नाशुक्री की तरफ माइल करता है। रब्बी आईनी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्ने इबादतिका, में हर हाल में साबिर शाकिर रहने की तौफीक अता फरमाए। बहुत ही खुश हुए इस अखलाक से भी, इस शुक्रगुजारी की कैफियत से भी, इस मेहमान नवाजी से भी, बड़े मुतासिर हुए। जाते जाते क्या कह गए कि अपने शोहर को कहना अपने घर की दहलीज की हिफाजत करें।
हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को पता चला तो बहुत ही खुश हुए कि मेरी ये वाली बीवी जो है ना मेरे वालिद को पसंद आ गई है। और फिर इनसे हमें पता चलता है कि कसीर औलादे अल्लाह सुभाना ताला ने, कुछ किताबों में मैंने देखा कि 11 बेटे और कुछ में मैंने 9 बेटों का तस्करा देखा। और इन्हीं से फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल जो मक्का में चलती है वो फिर इन्हीं से आगे नस्ल हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की चली। अल्लाह सुभाना ताला हमें खुद भी ऐसी बहू बेटियां बनने की तौफीक अता फरमा, और अल्लाह सुभान व तआला हमारी बेटियों और हमारी बहुओं को भी ये हुस्न अखलाक और ये मेहमान नवाजी के अदब और सलीके सिखा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आमीन सुम्मा आमीन। हाँ जी, अगली दफा हमारी हदीस है गुस्से की मुमानियत, ला याग़्ज़ब, गुस्सा ना किया करो। अगली दफा हदीस, हाँ जी, रुअला बिनते मजाज, रुअला रा ऐन लाम हा मीम ज़ाद अलिफ ज़ाद, रुअला बिनते मजाज। और दूसरी है सदी बिनते साद, सीन दाल या सदी, सदी बिनते साद, सीन आइन दाल।